हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन हब के चैनल BEH क्लासेस पे। दोस्तों मैं आज आपके साथ बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट बात शेयर करने वाला हूँ, जिसमें आपको सारी बातें बताने वाला हूँ कि लास्ट ईयर जो है वो टाइपिंग किस बेस पे हुई थी, क्या क्या उसमें पूछा गया था, कैसे कैसे उसमें फ़ॉर्मूला यूज हुआ था। जो लास्ट टाइम अपने वैकेंसी आई थी चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की, उसमें कैसा कैसा फ़ॉर्मूला और क्या क्या उन्होंने बातें पूछी थी, कैसे कैसे एग्ज़ाम हुआ था टाइपिंग का, वो सारी बातें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ठीक है। इस वीडियो से पहले यदि भी किसी भी स्टूडेंट ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ज़्यादा कोई भी चीज़ में दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। अच्छा, तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ मोस्ट इम्पोर्टेंट बात। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो पिछली बार जो अपना एग्ज़ाम हुआ था वो एग्ज़ाम करवाया था हाई कोर्ट ऑफ पंजाब एंड हरियाणा ने, सोसाइटी फॉर सेंट्रलाइज्ड रिक्रूटमेंट ऑफ स्टाफ इन सबऑर्डिनेट कोर्ट्स SSSC। ठीक है। ये देखो, ये जो नोटिस है ये है 20 तारीख 10वां महीना 2016 को ये नोटिस उन्होंने जारी किया था। कि क्या नोटिस जारी किया था, नोटिस मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। इट इज़ फॉर द इंफॉर्मेशन It is for the information of all concerned candidates for the post of clerk and LDC in Chandigarh administration that the criteria adopted by Chandigarh administration of checking of typing answer sheet for the post of clerk LDC to be posted in various department of Chandigarh administration is as follow। तो वो कह रहा है कि जो चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में क्लर्क और एलडीसी की जो वैकेंसियाँ आई हुई हैं उसमें जो टाइपिंग का फॉर्मूला है जो नीचे दिया हुआ है उस हिसाब से फॉलो होगा। मैं आपको वो फॉर्मूला दिखाने वाला हूँ, तो आपने इस फॉर्मूले को बहुत ही आराम से और प्यार से समझना है। ठीक है। तो वो फॉर्मूला क्या है, वो फॉर्मूला इस प्रकार है। क्या फॉर्मूला है भाई? वो फॉर्मूला इस प्रकार है कि आपको देखना है नंबर ऑफ स्ट्रोक्स कितने लगा रहे हो आप नंबर ऑफ स्ट्रोक्स कितने लगा रहे हो। मान लो आपने लिखा आई एम वेरी बिजी, दिस इज योर ड्यूटी, ये लिख दिया। तो अपन इसको काउंट कर लेते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25। कितने स्ट्रोक मार दिए अपन ने? 25 स्ट्रोक मार दिए। तो नंबर ऑफ स्ट्रोक कितने हो गए? 25। नंबर ऑफ स्ट्रोक हो गए 25। इसे हमने किससे डिवाइड कर देना है? 5 स्ट्रोक पर वर्ड। 5 स्ट्रोक पर वर्ड माना जाएगा। जैसे अपन ने लिखा था आई एम वेरी बिजी। ठीक है। तो 1 2 3 4 5, तो ये एक वर्ड माना गया। ये कितने वर्ड माने गए? एक वर्ड माना गया। तो अपने को स्पीड कैसे चाहिए? 35 की स्पीड चाहिए पर मिनट। इस प्रकार से हमें 1 मिनट में 35 वर्ड लिखने हैं। 35 पाँचे 25 हासिल बचेगी 2 5 15 175 वर्ड लिखने हैं। और 10 मिनट में कितने वर्ड लिखने पड़ेंगे अपने को? 1750। आगे मैं आपको पूरी डिटेल में पूरी बातें सिखाता हूँ कि टाइपिंग करनी कैसे है, आपको एक्यूरेसी कैसे लेके आनी है, इतनी स्पीड आएगी कैसे, कहाँ आपने गलती नहीं करनी, कौन सी चीज़ों को फॉलो करना है, कौन सी चीज़ों को फॉलो नहीं करना। तो मान लो आपने 25 वर्ड लिख दिए थे, 25 स्ट्रोक मार दिए थे। इसको आप 5 से भाग कर दोगे गुना 10। ठीक है। तो ये बन गया आपके पास 1/2। ठीक है। और जितनी मिस्टेक कर दी, मान लो आपने 0 मिस्टेक की है, तो आपकी स्पीड होगी 1/2 की। ठीक है जी। अब सुनना भी बात को। वो कहता है फॉर एग्जाम्पल किसी ने नंबर ऑफ स्ट्रोक मारे 2400। नंबर ऑफ स्ट्रोक कितने मारे? 2400। और उसने उसको अपन ने किससे भाग कर दिया? 50 से। तो उसकी स्पीड कितनी होगी? 48 की। और मान लो उस लड़के ने मिस्टेक्स या उस कैंडिडेट ने मिस्टेक कर दी 10, तो उसकी क्या हो जाएगी स्पीड? 38 की। देखो, आम जो तरीके से जो टाइपिंग होती है उसमें जो गलती काउंट होती है वो जिस हिसाब से टाइपिंग करोगे, जितनी ये
स्पीड मेंटेन हो रही है उतनी ही रॉन्ग होती है, ठीक है। परंतु इसमें जो है गलती को बहुत मायना दिया हुआ है कि मान लो कि किसी बच्चे की 38 की स्पीड आ गई, किसी बच्चे की कितने की, मान लो उसने 1900 स्ट्रोक लिखे थे, 1900 स्ट्रोक उसने मार दिए, उसको जब हमने 50 से भाग किया तो उसकी स्पीड बन गई 28 की। यदि उसने 4 अक्षर भी गलत लिख दिए, 4 स्पेलिंग भी गलत लिख दी, 4 स्पेलिंग भी गलत लिख दी, तो उसकी स्पीड कितनी होने वाली है 34 की, और वो क्या हो जाएगा फेल। तो मैं पिछली वीडियो में बार बार आपको समझा रहा था कि जो मिस्टेक करनी है वो जीरो करनी है, आपने अपनी स्पीड अपने आप मेंटेन हो जाएगी, आपने बिल्कुल भी गलती नहीं करनी, गलती बिल्कुल भी नहीं करनी, गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। मान लो जब आप टाइपिंग कर रहे हो तो आपने माइंड में एक ही बात सोचनी है कि गलती नहीं होनी चाहिए, बस, और कोई दिक्कत नहीं है, स्पीड अपने आप आ जाएगी, स्पीड अपने आप आएगी, गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अच्छा एक बात सुनना, मान लो एक बंदे ने पूरे 1750 लिख दिए, ठीक है, और उसने गलती बिल्कुल नहीं की, गलती जीरो की, तो वो बच्चा तो हो जाएगा पास, उसकी तो नौकरी आ जाएगी। मान लो किसी बच्चे ने, जैसे इसने कर रखा है फॉर्मूले में, किसी ने 2400 लिख दिए, 2400 लिख दिए, उसको 50 से भाग कर दिया तो उसकी स्पीड आ गई 48 की, ठीक है। उसने मान लो कि 15 गलतियां कर दी, उसने 15 गलतियां कर दी, तो उसकी स्पीड कितनी आने वाली है फिर 33 की आने वाली है, और ये बंदा हो जाएगा फेल। अब आप देख लो कि एक्यूरेसी कितनी मायने रखती है। 2400 स्ट्रोक मारने का कोई मतलब नहीं होगा यदि आपने गलतियां कर दी, 1750 स्ट्रोक मारने का बहुत मतलब है यदि आपने मिस्टेक नहीं की। तो मैंने इसी तो ही पिछली वीडियो में, आप मेरी पिछली वीडियो को भी देख सकते हो, उसमें भी मैंने 2 तरीके से बताए हुए हैं कि टाइपिंग हो ही 3 तरीके से सकती है, 1, 2 और 3। ये जो मैं तीसरा तरीका बता रहा हूँ ये लास्ट ईयर में यूज हुआ हुआ तरीका है। पहले जो 2 तरीके मैंने अपनी वीडियो में बताए थे इससे पहले, वो बेसिकली हर टाइपिंग में जो यूज़ होने वाले फॉर्मूले थे। बस इसमें इतना ही फ़र्क है, उनमें और इसमें इतना ही फ़र्क है कि ये जो मिस्टेक कमिटेड है ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है, ठीक है। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, और कोई भी कमेंट है अपने कमेंट बॉक्स में डालो। मैं अगली वीडियो आपके साथ फिर लेके आऊँगा जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपने स्पीड और एक्यूरेसी कैसे लेके आनी है। बाकी आप जितने भी कमेंट्स करोगे ज़्यादा से ज़्यादा, मुझे उससे मोटिवेशन मिलेगा और मैं एक और वीडियो आपके साथ ज़रूर लेके आऊँगा। थैंक यू वेरी मच। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।